अभी अभी जो बड़ी खबर आ रही है कि पश्चिम बंगाल में बहुत ही बड़ा रेल दुर्घटना हो चुका है, जहां पर कंचनजंगा एक्सप्रेस एक माल गाड़ी से टकरा गई है। रेल हादसे में करीब 8 लोगों की मरने की खबर आ रही है और वहां पर 25 लोग घायल भी बताए जा रहे हैं। मौके पर वहां एनडीआरएफ की टीम पहुंच गई है और लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि कंचनजंगा एक्सप्रेस मालगाड़ी को पीछे से टक्कर मारी है, जहाँ पर बताया जा रहा है कि कंचनजंगा एक्सप्रेस की 3 बोगियां मालगाड़ी के ऊपर चढ़ गई है। ममता बनर्जी ने भी ट्वीट करके इस हादसे के लिए दुख जताया है। रेल मंत्री अश्विनी चौबे ने भी दुख जताया है और वहां पर फौरन जांच करने के लिए टीम भेजा है।